गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई एम रोशन। सो गाइस, जब तक आप ये वीडियो देख रहे होगे तब तक मैं बेंगलोर पहुंच चुका हूं। दैट मीन्स आई एम इन बेंगलोर। बट गाइस, ये जो वीडियो है, मैंने इस वीडियो को बहुत ही लेट से अपलोड मीन्स एडिट कर रहा हूँ प्लस अपलोड कर रहा हूँ, बिकॉज ऑफ दैट कि मैं थोड़ा सा बिजी था एंड थोड़ा सा बहुत ज़्यादा ही टायर्ड था एंड दैट्स इट, और कुछ नहीं। एंड गाइस, अब मैं बेंगलोर आ चुका हूँ, लेकिन गाइस बिहाइंड द जर्नी क्या है, कैसा है, तो बहुत ही मज़ा है गाइस जर्नी में। एंड गाइस, मैं इतना लंबा जर्नी लाइफ में कभी भी नहीं किया था गाइस, वो भी अनजान लोगों के साथ। तो गाइस, इस स्टोरी को शुरू करने से पहले यार वीडियो को लाइक कर दो एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं करे तो गाइस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो गाइस, कमेंट करके ये ज़रूर से बताना है कि आज का ये जो वीडियो है, ये वीडियो आपको कैसा लगा। तो प्लीज़ गाइस, इट्स माई ह्यूज रिक्वेस्ट दैट प्लीज़ डू कमेंट एंड दबा के लाइक करो एंड प्यारा सा कमेंट जरूर से करते हैं। तो चलो गाइस, इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो लेट्स तो दोस्तों, कुछ आइडिया नहीं था मेरे को कि क्या होगा इस सफ़र में एंड कैसा एक्सपीरियंस होगा, तो आई डोंट नो। एंड आज का जो स्टोरी है उसे स्टार्ट करते हैं एंड आई होप कि आपको पसंद आए। सो गाइस, अभी ट्रेन को आने में लगभग 1 घंटा बाकी है एंड इसी प्लेटफॉर्म पे आएगा, प्लेटफॉर्म नंबर 3 पे एंड ट्रेन आएगा। उसके बाद चलते हैं गाइस, देखते हैं क्या होता है आगे। न जाने इस रेल ने कितनों की कहानियाँ बनाई होगी, कितने सफ़र खूबसूरत बने होंगे और कितने मुसाफिरों की मंजिलें को मिलाया होगा। इस रेल ने कितनी कहानियाँ छिपाई होगी और उस चाय वालों ने कितनों को चाय की आदत लगाई होगी और उन चाय की चुस्कियों ने कितने की मुलाकात को यादगार बनाया होगा। और हम बस अपने राह में चलते गए। बीच बीच में अनजान मुसाफिर मिल रहे थे और क्या था, और रात हुई एंड हम सो It's day 3 एंड आज हम लोग लगभग 10 बजे पहुंच जाएंगे बेंगलोर। तो अभी बज रहे गए सुबह के 4:16 इन द मॉर्निंग एंड मैं उठ गया हूँ क्योंकि सुबह बहुत ज़्यादा रश होगा टॉयलेट्स में एंड बाथरूम्स में ट्रेन में। तो मैं पहले अभी उठ गया एंड अभी वॉश कर रहा हूँ, ब्रश कर रहा हूँ एंड देखते हैं उसके बाद क्या चलेगा। ऑलराइट गाइस, तो सफ़र कुछ ऐसा है एंड अभी हम लोग पहुंचने वाले हैं बेंगलोर एंड देखते हैं क्या होता है। एंड जो सफ़र है वो लगभग 45 to 50 आवर्स के थे एंड मज़ा आ गया एंड इट वॉज माई फर्स्ट टाइम। मैं फर्स्ट टाइम ट्रेन में इतनी लंबी ट्रैवल कर रहा था, तो दैट्स इट। एंड देखो आगे और क्या होता है। मेरे को तो चारों ओर नारियल ही नारियल दिखाई दे रहा है गाइस। लेट्स एंजॉय इट।
बाई बाई भरे युट्युबमा आउँछ है बाई बाई यो चाहिँ एउटा मेमोरी हो नि त यहाँ तल आइजले भाइ यस बाई बाई भेटौँ युट्युबमा के अरे आई एम रोशन म लिङ्क पठाइदिन्छु नि फेसबुकमा गाइस तो करीबन 11 बजे लगभग मैं पहुंच गया बैंगलोर एंड फिर अपने फ्रेंड के पास चला गया एंड दैट्स इट यार। एंड आज के लिए इतना ही गाइस। आई होप कि आप लोगों को ये आज का वीडियो में मज़ा आया होगा। तो अगर गाइस आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करो गाइस। एंड मैं इससे भी एक्स्ट्रा लेवल अमेजिंग वाला व्लॉग लाऊंगा गाइस एंड दैट्स इट। सो कहने का कुछ नहीं है एंड तो दैट्स इट गाइस। एंड मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय एंड पीस आउट।